तो गाइस जी हमारे पे आ रखी है रेंज रोवर। इसके बेरिंग में आवाज़ है तो इसका बेरिंग हम रिप्लेस करके नया डालेंगे। इसका कंप्रेसर खोलेंगे। कंप्रेसर बेरिंग तो मेरी वीडियो लास्ट तक देखते रहना गाइस। देखते रहिए। ये है तो मैं अब इसको खोलूँगा। लैंड रोवर। अच्छा ठीक है, मेरे पास फोन है, फोन ना तू बता दे, फोन कर ठीक है। हां ठीक है मैं कल चेक करना। और ये हमने इसकी सीट खोली पहले नीचे की, इस तरीके से खुल जाएगी। यहाँ पर जो है तरीके से यहाँ पर है, ये भी खुलेगी। तो ये हमने दूसरा मीटर लिया ना। और ये इसका कंप्रेसर, तो ये देख सकते हो गाइस, ये है इसका कंप्रेसर और ये इसकी पुली। और मैं देखो हिलाऊंगा तो इसमें देखो गैप कितना आ रहा है। ये देख सकते हो गैप, ये पूरा टच हो रहा है ये। और इसकी ये बैरिंग की जो पुली है, पुली का जो बैरिंग है इसमें साउंड है ये देख सकते हो। तो ये पूरा खुलेगा। मैंने बेल्ट उतार के चेक कर लिया फिलहाल अभी। ये इसकी बेल्ट है, तो हम इसका कंप्रेसर खोलेंगे अब। तो ये फाइनली मैंने लगा दिया है। और ये मीटर लगा दिया मैंने। लो प्रेशर से नहीं निकालूंगा मैं, इसकी हाई प्रेशर से निकालूंगा गैस, लो प्रेशर से केवल गैस जाएगी, हाई प्रेशर से क्योंकि लो प्रेशर का वाल्व जल्दी ख़राब हो जाता है इसका। तो इसमें हाई प्रेशर का एडेप्टर लगाना है। और ये आवाज़ सुन सकते हो, मैंने पूरी इसकी गैस निकाल दी है। अभी स्टार्ट किया है निकालना। तो ये मैंने दोनों पाइप खोलने के बाद मैंने टेप इसलिए मारी है ताकि इसमें कुछ कचरा ना घुस जाए, धूल मिट्टी वगैरह कुछ भी। ये जो दो मैंने पाइप खोले थे ये मैंने यहाँ से खोले थे कंप्रेसर से। होता है डिस्चार्ज और एक होता है सक्शन। ये दोनों खोल दिए। चलो खुलेगा। इसकी रिंग उसी में लगी हुई है। तो इसका एक खोल दिया बोल्ट, कंप्रेसर का था। ये कंप्रेसर का यहाँ पे बोल्ट खोल दिया मैंने। और एक इसके सामने तो ये इसका फाइनली कंप्रेसर यहाँ से निकाल दिया हमने। ये मैंने पूरा कंप्रेसर खोल दिया। तो ये रेंज रोवर का कंप्रेसर, तो आप देख सकते हो कंप्रेसर। क्लच प्लेट खोलने के बाद इसका स्पिन लॉक होता है, वो निकाल लेना है प्यार से। इधर अंदर जाकर देखो, जो गली है वाली जहाँ वो है, क्या बोलते हैं इसको, ठेका ठेका, उस वाली तरफ गली अंदर आराम से जाकर निकल जाएगा। थोड़ा दिक्कत करता है ये लोग। और ये पुलर से फिर हमें पुली निकालनी पड़ेगी इसकी, क्योंकि पुलर लगाना पड़ता है। ये पुलर पुली को खींचता है अपनी साइड और ये आसानी से बाहर निकल जाता है। वीडियो बनाओ। ये निकल गया गोली। ये देख सकते हैं, ये इसमें गोली आ रही है इसकी। बंद कर दो 500। और इसके अंदर बैरिंग लगा हुआ है पुली के अंदर, और इसमें साउंड है हल्की। इसमें साउंड है थोड़ी सी। ये हमने बैरिंग रिप्लेस करना है। इसका नया बैरिंग गया था तो प्रेस करके निकालेंगे पहले पुराना बैरिंग, उसके बाद नया ठोकेंगे इसमें। प्रेस करके निकलता है, प्रेस करके लगाते हैं। तो इनका काम भी थोड़ा रिक्सी वाला है, ये ध्यान से करना पड़ता है थोड़ा। ये इसका पुराना बैरिंग है। अनब्लॉक करो अभी।
और इसमें हम नया लगाएंगे जो कि हमने पहले से खरीद लिया ऑलरेडी। ये पुली पे लगाई हमने। अब इसको प्रेस कर देंगे। ऊपर हमने पुराना बेरिंग इसलिए लगाया ताकि ख़राब ना हो, प्रॉपरली बैठ जाए एक तरीके से। ये फाइनली इसका बेरिंग लग गया, देखो नया लग गया। ये पुराना मेरे हाथ में है, तो हम कंप्रेसर में फिट करें। अब जैसे खोला था वैसे ही हमने फिट करना शुरू कर दिया। स्पिन लॉक लगा के फिर हमने क्लच प्लेट लगानी है। इसमें ध्यान रहे, इसमें एक सिम जरूर निकलता है जो कि क्लच प्लेट के बीच में गैप बनाता है। ये सिम का जरूर ध्यान रखना। कंट्रोल वाला कपड़ा लगाना बाकी है। ये पूरा कटो का बैल भी चला दिया। और ये पाइप लगाना है, पाइप लगा के इस गाड़ी में कोई आवाज़ नहीं है। हमने गाड़ी भी स्टार्ट कर दी है, आवाज़ सुन सकते हो। गाड़ी की आवाज़ भी स्मूथ है बिल्कुल। इसमें गैस डालेंगे, गैस डालने से पहले ऑयल डालेंगे, कंप्रेसर ऑयल है, इसको वैक्यूम करेंगे। अभी इसमें गैस जा रही है, देख सकते हो। ये सिलेंडर है, फ्लोरॉन गैस है R134। तो फाइनली एसी ऑन हो गया है। और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो गाइस कोई सी भी गाड़ी हो, हम एसी का काम, इलेक्ट्रिशियन का काम पूरा करते हैं।